सफेद और स्याह दिनों में भी खिलते हैं इक्षाओं के लाल फूल, मेरे कभी की हजार कल्पनाओं के बाद भी मेरी इस्त्री की कुछ थोस इक्षाएं हैं। निताकाश में विच्रण के बाद भी उसे चाहिए जमीन पर एक कच्चा घर, मचलियों सी बेबाग तहराकी के बाद भी तबती रेत पर चलने का रोमान चक्षण, अपनी खाली रह गई रात को किसी राहगीर से मांग कर भरने का सुक चाहिए। बिल्ली अपने बच्चे को जिस साउधानी से मुह में दबाए रखती है, उसे देख मेरी इस्त्री जुडवा बच्चे की मा बनना चाहती है। बस कोई न पूछे बच्चे के पिता का नाम, बस कोई न पूछे बच्चे के पिता का नाम। एक कविता है जल्दर्शिय। एक दूसरे के साथ तैराकी के लिए हम उतर गए थे खारे से खारे जल में, हमें जल का आउगाहन प्रिता जल्दस्य। हमने डुबो दी अपनी अपनी नवकाएं, फेक दिये चप्पू अपने, हमने एक दूसरे की पीट परतैराकी सीखी। जल बिंदू, स्वेद बिंदू और देह का अमरकड, हमने सभी को प्रणम में मानकर एक दूसरे को अधिक कामार्थ किया। वे सभी बूदें और तुम्हारा प्रेम जल्दस्य। मेरे ललाट पर चमक रहा है। जल सी शीतल किरन फूट रही है मेरी यांखों से, और तृप्त से प्रफुलित मेरी यहदेह देखो। एक दूसरे का जल चुराते और चखते हुए, हमने जल के बीज बोए, अब इस जल के अख्विय हुगे हैं। देखो तो कैसे कैसे तरंगित हो रहे हैं। जल की समलित धारा में न अहम था न इदम, फिर भी था जल का अलग-अलग स्वाद। दूर तक की इस उत्ताल तरंग में हमारा ही तो जल है जलदस्य। वही एक जल, एक ही आग जो हमें ले आई थी जल तक, एक ही मिट्टी जो मेडों को तोड मिल रही है जल में। हे जलदस्य। इस जल की कीमत हम अदा करेंगे। क्या बात है।